दुनिया की सबसे बेस्ट अलार्म घड़ी कौन सी है? मुझे नहीं पता है। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि पूरी दुनिया में 5 करोड़ लोग हमेशा नशे में धुत रहते हैं। दुनिया का सबसे बेस्ट अलार्म घड़ी को जानने से पहले अगर आप बॉय हो तो इस वीडियो को लाइक करो, और अगर आप गर्ल हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में इस अलार्म घड़ी का नाम भी लिख देना। तो अलार्म घड़ी का नाम है कालीन। कि इसका अलार्म तब बंद होगा जब आप इसके ऊपर खड़े होगे। अगर क्यों